गांव के पुराने मकान में शारदा देवी अपने बेटे मोहन के साथ रहती थी। मोहन की शादी शहर में पली बड़ी सरल स्वभाव की निधि से हुई थी। शादी के बाद निधि उस घर में आई जहां हर दीवार में परंपराएं बसी हुई थीं और हर नियम वर्षों पुराने थे। शारदा देवी को लगता था कि नई बहू को सब कुछ सीखने में समय लगेगा और निधि के हर काम में उन्हें कमी नज़र आती थी। कभी नमक ज़्यादा हो जाता, कभी रोटी देर से बनती और हर गलती पर ताना। निधि रोज मन ही मन टूटती जाती पर कुछ कहती नहीं। उसे लगता था अगर मैं चुप रहूंगी तो शायद सब ठीक हो जाएगा। मोहन दोनों के बीच फंसकर चुप रहने लगा और यही चुप्पी रिश्तों में और दूरी ले आई। एक दिन गांव में बड़ा धार्मिक कार्यक्रम था। पूरे परिवार की जिम्मेदारी निधि पर आ गई थी। शारदा देवी ने साफ साफ शब्दों में कहा, अगर कुछ भी गलती हुई तो सब तेरी ही गलती मानी जाएगी। निधि डर गई पर उसने हार नहीं मानी। दिन रात मेहनत की, खुद को भूलकर सबके लिए जुटी रही। कार्यक्रम सफल हुआ। गांव भर में पूरे गांव ने निधि की खूब तारीफ की पर शारदा देवी ने एक शब्द भी नहीं कहा। उस रात निधि छत पर अकेले बैठकर रो रही थी। पहली बार उसके मुंह से शब्द निकले, मैं भी तो एक इंसान हूँ, मुझे भी दर्द होता है। शारदा देवी नीचे से उसकी आवाज़ सुन रही थी। उसके कदम रुक गए। उन्हें पहली बार एहसास हुआ कि शक्ति के पीछे एक टूटता हुआ दिल है। बस इतना मन में सोचकर शारदा देवी अपने कमरे में चली गईं और अगली सुबह शारदा देवी ने खुद चाय बनाई और निधि को आवाज़ दी, बहू आकर चाय पी ले। निधि चौंक गई। शारदा देवी ने कहा, मैंने तुझे कभी बेटी समझा ही नहीं, बस बहू बनाकर रख दिया। माफ़ कर दे बेटा मुझे। निधि की आंखें भर आईं और निधि ने कहा, माँ मुझे बस अपनापन चाहिए था और कुछ नहीं। उस दिन के बाद घर में सब कुछ बदल गया था। शारदा देवी ने निधि को सारा काम घर का प्यार से सिखाना शुरू किया। ताना देना बंद कर दिया। निधि ने भी आत्मविश्वास से घर संभालना शुरू कर दिया। मोहन ने पहली बार दोनों को साथ हंसते देखा और समझ गया कि घर अब सच में घर बन गया है। और मोहन ने कहा, जहाँ संघर्ष होता है वहीं से समझ जन्म लेती है। सास बहू का रिश्ता जीत हार का नहीं, साथ निभाने का रिश्ता होता है। थोड़ा सा प्यार और थोड़ा सा धैर्य हो तो टूटे रिश्तों को भी जोड़ सकता है। आपको मेरी ये सास बहू की कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।